कॉर्बेट मल्टी न्यूज में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं खबर आज तक। रामनगर के कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के झिन्ना जोन में एक हाथी ने किया पर्यटकों की जिप्सी पर हमला, जिससे सभी पर्यटक बाल बाल बचे, क्योंकि और जिप्सी चालकों ने शोर मचाकर हाथी को भगाने की कोशिश की, पर हाथी ने जिप्सी पर किए कई प्रहार, जिससे जिप्सी डैमेज हो गई। कॉरिडोर के बंद हो जाने की वजह से ही हाथियों के हमले जारी हैं। पिछले दिनों मोहन में भी एक हाथी ने कार पर हमला किया था। Oh fuck. चल भाई चल भगाओ। उसने रास्ता बदल दिया, उसने रास्ता बदल दिया। ओह फक भाई मैं तो रो देती। उतरो अरे fuck man fuck. Oh shit. Oh my god. Oh मम्मा। अब चुप रहे यार, अब चुप रहे। वो क्यों आ रहे हैं, उसको वापस मोड़ो। एक्चुअली